एस्कोरिल एलएस जूनियर बच्चों के लिए खांसी की दवा है। इसमें कंपोजिशन है लेवोसल्बुटामोल, अम्ब्रोक्सल और गुआफेंसिन। ये ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल्स की आती है, जिसका एमआरपी है 82 रुपीज। इसका डोज है 1 साल से 3 साल तक के बच्चों को 2.5 ml दिन में 3 बार और 3 साल से 5 साल तक के बच्चों को 2.5 ml दिन में 4 बार। एस्कोरिल एलएस जूनियर बच्चों के लिए बहुत ही बेहतरीन खांसी की दवा है। थैंक यू।